तो भाई अपन कहाँ से आए हैं? सिंगोला से भैया। सिंगोला से। हाँ। तो आप कौन सा मोबाइल लिए भैया? वीवो का मोबाइल लिए हैं जी। Y19 रेट कैसा पड़ा भैया आपको? रेट में कोई इशू नहीं भैया, रेट अच्छा लगा मेरे को, है ना। इसके साथ साथ हमने आपको एक्सटेंड वारंटी भी दिया है, मतलब 1 साल जो वारंटी है 2 साल हो जाएगी आपकी। कैसी रही सर्विस भैया? अच्छा है भैया। बाकी सब दुकान में पूछा रेट में जमा, तो यहाँ है, अच्छा लगा। अच्छा, और भी लोगों को बुलाओगे देखिए। हाँ और भैया। ओके भैया, फोन वाले विजिट करने के लिए थैंक यू भैया, और आइएगा। हाँ।